दोस्तों डाइक्लोफेनाक और पैरासीटामोल की कॉम्बिनेशन वाली दवाई आपके अलग अलग तरीके दर्द में काम आ सकती है क्या? जैसे कि ऑस्टियो आर्थराइटिस में काम आएगी क्या? रूमेटॉइड आर्थराइटिस में काम आएगी क्या? सर दर्द में काम करेगी क्या? ओंक्योलाइटिक और स्पॉन्डिलाइटिस के दर्द में काम करेगी क्या? मांसपेशियों के दर्द में काम करेगी क्या? दांत के दर्द में काम करेगी कि नहीं? बुखार के दर्द में काम करेगी कि नहीं? कमर के दर्द में काम करेगी कि नहीं? और कितनी डोज लेनी चाहिए, कैसे लेनी चाहिए, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी यदि आपको चाहिए तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया हुआ है, आप जाके देखिए, का संपूर्ण जानकारी मिलेगी।